मेरा नाम मोनिका श्रीवास्तव है। मैं बड़ौदा गुजरात से आई हूँ और हमारा स्टे यहाँ पे 15 डेज़ का था और एक्सपीरियंस तो ऑसम था। हॉस्पिटैलिटी बोलिए, डॉक्टर्स बोलिए, सारे स्टाफ बोलिए, अन्नपूर्णा मतलब आपका जो डाइनिंग है, फूड क्वालिटी, ये सब बहुत ही अच्छा था। हमारा एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा और हस्बैंड का तो काफ़ी चेंजेस भी आए, उनके हेल्थ के इशू थे कुछ, तो उसमें उन्हें बहुत आराम मिला और मुझे भी बहुत अच्छा लगा, बॉडी बहुत लाइट फील हुआ। उसके अलावा यहाँ पे डिफरेंट योगा कराते हैं, कभी है तो वो फॉर डायबिटीज़ है, तो कभी है तो फॉर डाइजेस्टिव सिस्टम है, एकदम अलग अलग सिस्टम्स के हिसाब से अपना उनका इवनिंग सेशंस होते हैं, तो बहुत ही अच्छा है। और डॉक्टर्स भी बहुत एक्सपीरियंस डॉक्टर्स हैं। वन मस्ट विजिट, आई सजेस्ट।